तो आज हमारे पास एक मॉडल आया है जो कि सैमसंग का M10 है। इसमें इशू ये है कि इसमें कोई भी साउंड नहीं है, साउंड का इशू है। मैं चेक करवा देता हूँ एक बार। फ़ोन में चार्ज नहीं है तो मैं चार्ज में लगा के चेक करवा देता हूँ। मैं सेटिंग से कोई भी साउंड प्ले करता हूँ। कोई भी साउंड नहीं। और एक बार मैं एयर स्पीकर को भी चेक कर लेता हूँ। कोई भी साउंड नहीं। रिसीवर में सुनाई दे रहा है कि साउंड है। तो चलो चेक करके देख लेते हैं। लगता तो है इसका एम्पलीफाई सर्किट में कोई इशू है। सबसे पहले स्पीकर की दोनों पॉइंट पे हम जीआर लेंगे। इसमें तो जीआर प्रॉपर आ रहा है। दूसरे में भी जीआर प्रॉपर आ रहा है।
तो GR सही आ रहा है, फिर भी कोई भी साउंड नहीं है, तो इसका मतलब ये हो सकता है कि इसका एम्पलीफायर सर्किट ख़राब है। तो इसको एक बार उठा के देख लेते हैं। पहले चेक कर लेते हैं कि कोई भी शॉर्टिंग वगैरह है कि नहीं। ये हमारा BPH का लाइन, जो कि कोई भी शॉर्टिंग नहीं है। इन दोनों कैप में भी कोई शॉर्टिंग नहीं है। चलो तो फिर आईसी उठा के चेक कर लेते हैं किसी पैड में शॉर्टिंग है कि नहीं। इसमें जो आईसी लगा हुआ है वो है 9868B। अभी हम इसमें सारा बॉल पे GR लेंगे। पहला बॉल हमारा I2C प्रोटोकॉल का है, जो सही है। दूसरा बॉल वो भी सही है। तीसरा बॉल भी सही है, चौथा भी और पांचवा भी। यहाँ पे 1.8 वोल्टेज आता है, ये भी सही है। और इधर भी सही है। या ये दोनों आउटपुट का लाइन है और ये दोनों कैप में गया है, यहाँ भी सही है। और ये भी वेट का लाइन है, ये भी सही है। तो चलो इसे क्लीन करके एक आईसी चेंज करके देखते हैं। फिलहाल तो ये जो आईसी है 9868 आईसी है, लेकिन इसमें हम दूसरा एक आईसी लगाएंगे। चलो ये क्लीन हो चुका है। अभी से एक ठीक है।
अभी इससे हम इस आईसी से रिप्लेस करने वाले हैं। चलो ये अभी आईसी रिप्लेस हो चुका है। इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं, उसके बाद चेक करते हैं। एक बार बोर्ड में फिक्स करके चेक कर लेते हैं हमारा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ कि नहीं। हाँ, ऑडियो तो आ रहा है। अभी मीडिया में वॉल्यूम में जाके अभी ऑडियो सही है, आपको सुनाई दे रहा है शायद। चलो, तो फिर इसका ऑडियो ऐसे ही खराब था। ठीक है।